अरे अरे प्रैंक हो रहा था। हे गाइस, वी आर प्रैंक बाज, माय सेल्फ स्वागत हो। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही जबरदस्त बना है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। गाइस आप लोग तो जानते ही हो हमें प्रैंक करना कितना पसंद है, तो हम लोग बार बार कुछ नया ट्राई करते हैं। तो हमें एक बढ़िया प्लेटफॉर्म के बारे में पता चला है जहाँ पे किसी भी इवेंट का आप रिजल्ट पेड कर सकते हो। इसमें बहुत सारे कैटेगरी भी अवेलेबल है, जैसे कि स्पोर्ट्स, ऑनलाइन गेम्स, इंटरटेनमेंट, पॉलिटिक्स, डिजिटल, स्पेस, टेक्नोलॉजी, सैंडबॉक्स भी आप देख भी सकते हो और यहाँ पे इवेंट भी क्रिएट कर सकते हो। इसलिए आज हमने भी अपना इवेंट क्रिएट किया है, देखने के लिए कि कितने लोगों के साथ हम प्रैंक शूट कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बोनस के साथ अभी जाओ, रजिस्टर कीजिए एंड अपना डिपॉजिट कीजिए एंड गेम को एंजॉय कीजिए। नो नंबर्स, जस्ट फन, गो मेक योर प्रेडिक्शन। No, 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 no. अरे हम लोग एक शताब्दी है, राजधानी एक्सप्रेस है, दोनों एक्सप्रेस जा रहे हैं, हॉर्न बजा रहे हैं, नहीं तो आप पापड़ हो जाएंगे, थपड़ हो जाएंगे आप। नहीं हॉर्न बजाएंगे तो आप पापड़ हो जाता, सपाट हो जाता, सबाड़ हो जाता। अरे कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। हॉर्न नहीं बजाएंगे तो ऐसे हॉर्न बजाना पड़ता है, ऐसा हॉर्न बजाना पड़ता है, नहीं तो आप पापड़ हो जाता। अच्छा नहीं लगा? प्रैंक प्रैंक क्या होता है? अरे भाई क्या कर रहे हैं? क्या मतलब? अरे तो तेरा मशीन बंद हो जाएगा अभी। अरे अभी तक अरे टॉयलेट करने का जगह भाई। आप बजाएंगे तो आलू से करेगा। क्या करेगा? क्यों करेगा? क्यों करेगा? टॉयलेट करेगा इधर भाई। तो बजा आलू ज्यादा का टॉयलेट करेगा। पागल है भाई, ऐसा इसको बोल के फायदा नहीं बा। बोल रहा जितना बजाएगा उतना टॉयलेट करेगा। छोड़ दे। বাজা রাও, বাজা রাও। হঠাৎ করে এখানে সামনে এসে বাজা মানে मेरा मर्जी में बाजा কি মেরা মাটি হিন্দিটা কি? अरे भाई আরে এসে মানে अरे भाई प्रैंक हो रहा है, प्रैंक हो रहा है भाई, प्रैंक हो रहा है भाई, प्रैंक हो रहा है। उधर देखो कैमरा चल रहा है। प्रैंक ক্যামেরাম্যান কোথায়? ক্যামেরাম্যান কোথায়? जो टिकट काउंटर है, टिकट काउंटर आस पास में। बाबा गया है, डर गया। एग्जिट ठाकुरिया एग्जिट। What is this? This is Vasi, like horeng. You know Vasi, horeng. What you bajaya in the can? This. Is all Vasi. So this called Masi, I know. No problem. I can't go. यूट्यूब चैनल? तेरा चैनल है यूट्यूब में? थप्पड़ मारेगा एक। यूट्यूब में चैनल है तेरा? हाँ नाटक करते इधर, थप्पड़ मारेगा इधर। No, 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 no. This is called Masi. Orange. बाजा रहा हूँ, ट्रेन आ रहा है, जाओ। अरे प्रैंक हो रहा था। उधर देखिए प्रैंक हो रहा था। गाइस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो। और गाइस ट्रेन ऑन प्रैंक का पार्ट 5 देखना है तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके बताओ और हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम में जाके फॉलो करो। एंड दोस्तों डीटेल पार्ट चाहिए तो हम लोग का दूसरा चैनल प्रैंक बाज फन को सब्सक्राइब करो। और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाके माइन को डाउनलोड करो।